गाइस, तो आज मम्मी ने कुछ नया सिम मंगाया है, तो चलो देखते हैं क्या हैगा इसमें। क्योंकि मम्मा करेंगे किचन में काम, मैंने सोचा कि मैं ही खोल लेती हूँ, तो चलिए खोलते हैं। Oh my God! ये मंगाया है कोकोनट ऑयल। तो ये ऐसा है, इसकी मम्मा ने दोनों एक से मंगाए हैं। द अदर थिंग जो है वो है लिप बाम। ये ऐसी है, ये मम्मा ने ट्यूब मंगाई है, शेड्स अलग हैं। तो इसको तो मैं ही लेने वाली, मम्मा को बताऊंगी नहीं, मम्मा का ऑर्डर आ गया है। और इसको अब मैं दिखाऊंगी कि इसकी एमआरपी क्या है। इसकी एमआरपी तो 20 रुपीज़ का हैगा ये वर्जन ऑयल, एंड द प्राइस फॉर दिस लिप बाम 100। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, कमेंट में बताना कैसा लगा, और अगर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट डाउन, ओके। एंड सब्सक्राइब माय चैनल, क्लिक द बेल आइकन। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए।